आज की संडे नाइट सबसे बेस्ट को और इतना प्यार देना। ओए स्मार्टी बॉय। तो हेलो गाइस, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे नई वीडियो पे। आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो कमेंट में ज़रूर बताना। और आज के लिए आपके वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल आपके लिए, क्योंकि आज है संडे, करेंगे फंडे। आज हम जाएंगे संडे राइड पे। जैसे आप सबको पता है कि संडे राइड पे एक से एक सुपर बाइक आती है, ZX टेनर, BMW, हायाबुसा। तो मैं आप सबके लिए एक से एक फेवरेट बाइक लाया हूँ। अब बने रहिए मेरे साथ एंड तक का। और आपको जो बाइक पसंद है मुझे बताना, कमेंट में बताना कि आपको सबसे अच्छी बाइक कौन सी लगी। और मेरे पहले वीडियो को प्यार देने के लिए यार दिल से धन्यवाद। इतना अच्छा प्यार मिला, इतना प्यार मिला को बहुत मज़ा आया। ये वीडियो को भी इतना ही प्यार देना यार। तो अभी हम जा रहे हैं रेडी होने, फिर आपको मिलते हैं बाद में। बच्चे लोग खड़े थे अपने इंतजार में, लेकिन हमारे पास वो टेनर है ही नहीं जो टेनर के लिए लोग खड़े हैं। तो है गाइस, पहुँच गए पेट्रोल पंप पे। और अभी हमको डलाना है पेट्रोल। इसमें पेट्रोल तो बहुत कम है। बच्चा कुछ बोल ही नहीं रहे। जैसे आप सब देख सकते हैं यार, साहिल में हमारे पेट्रोल डालने जा रहे हैं। तो हेलो गाइस, अभी हम लोग विराट टोल नाका पे आके रुके हैं। अभी सौराग भाई और दीक्षांत भाई को आने में थोड़ा लेट हो जाएगा। ये हमारा विराट टोल नाका है। और आप सबको मैं सुपर बाइक तो दिखा देता हूँ। भाई क्या प्यारी प्यारी बाइक आई है यार। ये G1000 CBR 650। ये भाई सबकी दिल जीत जाने वाली बाइक टेनर। तो गाइस अभी और भी सुपर बाइक्स आते हुए देखो, यहाँ से सब CBR, सब लाइन लग चुकी है CBR की। CBR। और वहाँ पे अपनी ड्यूक। इसका इंतजार था, वो आ गए हैं हमारे दीक्षांत भाई। चलो दीक्षांत भाई से मिलाते हैं आपको। ये 800 है। ये हमारे दीक्षांत भाई है, हमारे दीक्षांत भाई। और अभी हमारे कुछ राइडर आ रहे हैं। क्या बोलेंगे दीक्षांत भाई? चैनल को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। और पूरा भाई जब भारत का जितना आबादी है, हर एक आदमी ये चैनल देखना। अरे बस भाई। भाई क्या प्यारी बाइक है इनकी, देख लो। G800 तो G9 ये राइडर्स आ गए हैं। और यहाँ पर हमारे सौराग भाई, ये हमारे सौराग भाई आगे। और ये है G राइडर और ये कोट टेनर। और यहाँ पर बहुत सारी टेनर देखने मिलती है। गाइस ये G800 है, G9। ये हमारे साहिल भाई की ड्रीम बाइक और मेरी भी ड्रीम बाइक है G900। क्या प्यारा लुक दिया है यार दोनों को। G9, ये भी G9 है। BMW RR, ये हमारे राइडर भाई। तो ये RR क्या भाई, नवनीत भाई। तो ये सब हमारे ग्रुप है। अभी हम जा रहे थोड़ा आगे प्ले बाइक लेने के लिए। तब तक हम आगे चलते, देखते हैं प्ले बाइक अच्छी मिलती कि नहीं मिलती आज। आप सब देख सकते हैं इतनी प्यारी प्यारी बाइक आई है। ये बाइक का तो क्या ही कहना। ये कितनी प्यारी बाइक लग रही है। तो मॉडिफाई किया है इसको, बाइक मॉडिफाई। बहुत ज़्यादा बाइक आई है आज, एक से एक सुपर बाइक है। हम पहुंच गए हैं आवरा। और यहाँ सब देखते हो सुपर बाइक का मेला लगा हुआ है। इतनी सारी सुपर बाइक, सबका मेला लगा हुआ है। पूरे बाइक दिखाते हैं हम आपको। हायाबुसा सुपर बाइक का मेला लगा हुआ है गाइस। ये रही
आया भूसा, एक और आया भूसा BMW। इसमें तो सो के जाओ या लेट के जाओ कोई नहीं फर्क पड़ने वाला है। हाँ साहिल भाई, इस पे सो के जाओ या लेट के जाओ कुछ नहीं फर्क पड़ने वाला है। चलता फिरता घर है, चलता फिरता घर हमारा 2 BH का। यहाँ पे मेला लगा हुआ है सुपर बाइक्स का, CBR 1000 RR आया भूसा निकलते हुए। बहुत प्यारी प्यारी बाइक आई है भाई, आज तो दिल खुश हो गया देख के। गाइस आपको बताओ इनमें से कौन सी प्यारी बाइक लगी कमेंट में बताना। आप सबको सबसे प्यारी बाइक आप सबकी कौन सी फेवरेट बाइक है आप सबकी? ये आया भूसा जाते हुए। अरे क्या प्यारी आवाज़ है यार आया भूसा की। सबसे प्यारी बाइक मुझे ये भी लग रही है, फुल मॉडिफाइड बाइक यही लग रही है, बहुत प्यारी है। आया भूसा बाइक ही कुछ ऐसी है भाई कि सबका दिल आ जाता है उस पर। देख लीजिए आपके सब, J8 आया भूसा पीली वाली और आया भूसा काली, पीली काली है। तो गाइस बहुत ही ज्यादा सुपर बाइक है। जा रहे हैं यार। अरे कान के पर्दे फट जाएंगे भाई आज। साहिल भाई आपको कैसा लगा आज? आज की संडे नाइट सबसे बेस्ट, सबसे ज़्यादा मजा आ रहा है? बहुत ज़्यादा ही मज़ा आ रहा है। बाइकों की लाइन लग चुकी है यहाँ पे। यहाँ पे आप सब देख सकते हो इतनी सारी बाइक, सुपर बाइक का मेला है ये मेला। अभी गुज्जर आना बाकी है, हमारी रूपा कहाँ गायब है। तो गाइस ये CBR का मेला लगा हुआ है, लाइन से सब CBR खड़ी है। और ये निंजा 10R ZX 10R। आज बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया मुझे। मैं आप सबको एक बाइक दिखाता हूँ, वो चलता फिरता एक 2 BH का घर है, एक देख सकते हो आप। गाने भी नहीं बज रहे भाई इसमें, गाना बज रहा है। आप सब देख सकते हो, फोटो भी ले जा रहे, गाने बज रहे इसमें। चलता फिरता एक रूम है हमारा, इसके तो क्या ही कहने। लाखों बम्पर दिवाली एडवांस में आप सबको दिवाली का ऑफर मिल रहा है। पटाखे फूट रहे दिवाली की अभी थी। अभी हमारे सौराग भाई अपना गाड़ी चालू करने जा रहे हैं, तबाही मचाने वाले अभी सौराग भाई हमारे। ये इनकी चालू ये है हमारा दिवाली ऑफर आपके लिए। एडवांस में आप सबको हैप्पी दिवाली अभी से। आपको कैसा लगा बताना। इतना साउंड इतना लाउड था भाई कि कान ही दुखने लग गए मेरे।
तो अभी हम चलते हैं थोड़ा आगे, देखते हैं क्या सीन है। चल हम चलते हैं आगे। तो आप सब देख सकते हो यार, सिर्फ कावासाकी की गाड़ी दिख रही है यहाँ पर। तो भाई आप सब देख सकते हो, क्या ही मज़ा आ रहा है यार, आज बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है, बहुत ज़्यादा बोले तो। तबाही मचा देंगे पेट्रोल पंप पे भी आज। ये सारे राइडर्स अब पेट्रोल भराते हुए, सबकी गाड़ी का टंकी खाली हो गया था। इतनी लाउड स्पीकर, इतना रेस देंगे तो टंकी खाली ही होगा। सौराग भाई आगे जा रहे, हम भी जा रहे हैं पीछे पीछे। साहिल भाई अपना पेट्रोल भरा रहे हैं। अरे रे आज वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब मेरे भाई के चैनल को, और इतना प्यार देना जितना इनको लड़कियां प्यार नहीं देती, उससे ज़्यादा आप लोग देना। फिर मिलते हैं गाइस अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा। Big thank you for being here. बहुत बहुत धन्यवाद।